बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप लोग दोस्तों। सांस लेने के दौरान अगर कोई डस्ट पार्टिकल या फिर कोई रेशा हमारे जिस्म में चला जाए या फिर हमारी सांस नाली में अटक जाए तो उसको बाहर निकालने के लिए हमारा दिमाग सिग्नल भेजता है एक नाड़ू के पास, जिसका नाम है ट्राइजेमिनल नाड़ू। और वो नाड़ हमारे जिस्म के कई हिस्सों को कंट्रोल करती है, जैसा कि आँख, नाक, मुंह, जबड़ा। और उस डस्ट पार्टिकल को बाहर निकालने के लिए हमारे फेफड़े ऑक्सीजन को स्टोर करते हैं। आपने देखा होगा, छींक आने से पहले हम सांस लेते हैं और ज़ोर से हवा बाहर की तरफ पंप करते हैं। उसी दौरान वो डस्ट पार्टिकल बाहर निकल जाता है। अब इस पूरे प्रोसेस में रुकावट ना आए, इसके लिए हमारी ये ट्राइजेमिनल नाड़ू कंट्रोल करती है और हमारी आंखों को बंद कर देती है। आपने देखा होगा, इस टाइम पर अगर हम चल रहे होते हैं तो रुक जाते हैं, बोल रहे होते हैं तो चुप हो जाते हैं। आंखों का बंद होना भी कुछ ऐसा ही है दोस्तों। कई सारी अफवाहें तो ऐसी भी जुड़ी हुई हैं कि अगर हम छींक आने के दौरान हम अपनी आंखें खोल लें तो हमारी आंखें निकल के बाहर आ सकती हैं, जो कि बिल्कुल झूठ। प्रैक्टिस करने के बाद आप ऐसा भी कर सकते हैं, अपनी आंखें खोल सकते हैं, लेकिन बहुत कम लोग ही ऐसा कर पाते हैं। तो दोस्तों, ये था छोटा सा वीडियो। आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर दें और शेयर कर दें दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा के नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि हमारी हर लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुँचती रहे। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।